अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है कोफर्ब प्लस सिरप। और इस वीडियो में हम डिटेल से देखेंगे कि ये सिरप क्या है, इसके क्या क्या इस्तेमालात हो सकते हैं, इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं और लास्ट में हम इसकी प्राइस के बारे में भी बात करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले इसका ब्रांड नेम है कोफर्ब प्लस और ये कुछ इस तरह की पैकेजिंग में आता है। अब हम इसके यूजेस को डिटेल से देख लेते हैं। तो इसका सबसे पहला यूज़ है ड्राई एंड वेट कफ। अगर आपको खुश्क खांसी है या फिर बलगमी खांसी है तो ये उन दोनों खांसियों के लिए इस्तेमाल होता है। ड्राई कफ में भी, खुश्क खांसी में भी और बलगमी खांसी में भी ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका दूसरा यूज़ है सोर थ्रोट। अगर आपको गले की खराश है, आपके गले में इरिटेशन है, आपको गले में जलन फील होती है तो आप इस सिरप को यूज़ कर सकते हैं गले की खराश के लिए। इसका नेक्स्ट यूज़ है इम्प्रूव्ड ब्रीथिंग। तो ये आपकी जो सांस लेना है उसको इम्प्रूव करता है, क्योंकि ये बलगम को खारिज करता है, बलगमी खांसी जो है उससे निजात दिलाता है, लिहाजा आपको सांस लेने में दुश्वारी जो है वो खत्म हो जाती है और बेहतरी फील होती है। इसका नेक्स्ट यूज है रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन। अगर आपको सांस की नालियों में, नाक में कोई भी इन्फेक्शन हैं, आपको वहां पर इरिटेशन होती है, जलन होती है या फिर आपको छींकें आती हैं और वहां से पानी आना स्टार्ट हो जाता है तो ये सांस की नालियों की इन्फेक्शन के लिए भी यूज होता है। और इसका लास्ट यूज है थिन एंड क्लियर म्यूकस फ्रॉम द चेस्ट। ये आपके सीने से जो बलगम जमी होती है उस बलगम को पतला करता है, थिन करता है और उसे आपको मुंह के जरिए से और नाक के जरिए से ये उस बलगम को खारिज करने में बहुत ही हेल्पफुल साबित होता है। तो अब हम इसके साइड इफेक्ट्स को देखें। इसका सबसे पहला साइड इफेक्ट है ड्राउजीनेस। आपको इसे लेने के बाद नींद आ सकती है। दूसरा इसका साइड इफेक्ट है ड्राई माउथ। आपका मुंह खुश्क हो सकता है, जुबान खुश्क हो सकती है। नाउजिया, आपको मतली हो सकती है। और इंक्रीज हार्ट रेट, आपके दिल की धड़कन जो है वो तेज हो सकती है, लेकिन ये बहुत ही रेयर केसेस में होता है। और ये ऐसे साइड इफेक्ट्स तकरीबन तमाम मेडिसिन के कोई ना कोई छोटे मोटे होते हैं और ये किसी किसी पेशेंट के साथ ऐसा होता है, हर एक के साथ ऐसा नहीं होता। अब हम आगे बढ़ते हैं और इसकी डोजेज को डिस्कस करते हैं। तो एडल्ट्स के लिए इसकी डोजेज है 10 ml, मतलब 2 चम्मच आप दिन में 3 मरतबा लेंगे। और जो बच्चे हैं 6 से 12 साल की एज के तो उनके लिए 5 ml, मतलब 1 चम्मच दिन में 3 मरतबा लेंगे। और जो बच्चे हैं 1 से 6 साल की एज के तो उनके लिए आधा चम्मच दिन में 3 मरतबा लेंगे। तो ये डोजेज हो गई। अब हम देखते हैं कि इसको आपने लेना किस तरह से है। तो आप इसे पानी के साथ ले सकते हैं और पानी के बगैर भी आप इसे ले सकते हैं। और आपने अगर खाना खाया है तो फिर भी ठीक है, अगर आप खाली पेट हैं तो फिर भी आप इसे ले सकते हैं। और जो भी इसकी रिकमेंडेड डोज है आपने उससे नहीं बढ़ना। जो आपको डॉक्टर रेकमेंड करता है या फिर जो डोज आपको ऊपर बताई गई है तो आपने इस डोजेज से ऊपर नहीं बढ़ना। अब हम लास्ट में इसकी प्राइस को डिस्कस करते हैं। तो पाकिस्तान में इसकी जो प्राइस है वो तकरीबन 330 रुपए है। ये दूसरे सिरप्स की निस्बत कुछ महंगा है, लेकिन इसका फायदा ये है कि ये आपको बहुत ही कम अरसा में आपको इन तमाम ऊपर बीमारियों से रिलीफ दिलाता है। तो जी तो डियर व्यूअर्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, उस वक्त तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।